दोस्तों दोस्तों मैंने नाचोस नहीं खाए कभी, नाचोस नहीं खाए। बर्गर बर्गर तो वैसे बहुत ज़्यादा कॉमन है। नाचोस आई हैव नेवर ट्राइड। सो अभी मैंने ऑर्डर किया है नाचोस का बर्गर, नाचोस वाला बर्गर स्विगी से। थोड़ी देर में आने वाला है, ट्राई करते हैं कैसा है। आई शेयर विथ यू करूँगा ऑब्वियसली, वीडियो काय को बना रहा है। ठीक है, देखते हैं। चलो आ गया ऑर्डर। लेट्स सी। खुशबू तो बहुत प्यारी आ रही है भाई। सॉस का पैकेट खोल देता हूँ भाई। ओके सो ये क्रिंकल फ्राइज मतलब ऐसे पोटैटो का क्या बोलते हैं यार, फ्रेंच फ्राइज टाइप कुछ। तो ये बर्गर है, अभी खोलेंगे। डी पे पता नहीं खाएगा। एंड दो सॉस के पैकेट है। ओके लेट्स फकिंग ओपन ओपन करके मिलता हूँ। ओह भाई ये क्या है, बारबेक्यू टाइप ऐसा टाइप भाई। एंड नाचोस बर्गर कैसा है भाई? नाचोस नाचोस ओए ओए नाचोस। नाचोस बर्गर ऐसा लग रहा है भाई। नाम नाम क्या है टेस्ट में तो इतना कुछ। देखते हैं। ये तो किया नहीं, सिर्फ नाचोस टेस्ट किया है। शीश मैन लुक एट दिस। कोई दिख रहा है, कैसे दिखाऊं? लेट्स सी। इट्स गुड, fucking गुड। बढ़िया यार। नाउ आई एम गोना ट्राई दिस पोटैटो पोटैटो समथिंग। बहुत ठंडे हो गए वैसे तो, बट लेट्स सी। ठंडे हो गए यार। इट्स ओके दो।